आए हैं डागर मोटर्स, नोएडा एक्सटेंशन में है। ठीक है, आज हम गाड़ी की वैक्स कराने के लिए आए थे और वॉशिंग कराने के लिए आए हैं। तो ये भैया हमारे साथ हैं, ठीक है, जिनकी वर्कशॉप है। तो भैया आप बताइए कि क्या क्या काम आप करवाते हैं। वेलकम फॉर द डागर मोटर्स। आई एम विनय चौधरी फ्रॉम डागर मोटर्स। ओके, और आपका जो भी वर्क किया है वो प्रोफेशनल तरीके से किया है 3M का। अच्छा, ठीक है। तो इसमें क्या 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 आपने यूज़ किया, थोड़ा आप हमारे ऑडियंस को बताएंगे। इसमें जो 3M की आपकी बॉडी पॉलिश यूज हुई है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद पैड लगाया है, ठीक है, उसमें काम हुआ है, ठीक है। आप देख ही सकते हैं। वॉशिंग हुई है। हाँ जी, तो आप शाइनिंग वगैरह देख सकते हैं। ये इनकी पूरी टीम है, ठीक है। ये बताएंगे थोड़ा इनके बारे में बोर्ड को ले जाओ पानी देगा। तो ये श्री पांचू है हमारे साथ। ये बताएंगे कि कौन सा वैक्स इन्होंने हमारे MG हेक्टर 3M की वैक्स है। इसका गाड़ी साइनर है। ओके, ठीक है। इससे साइड इफेक्ट इसका, जैसे इसमें पानी बारिश हो रही है, ठीक है, धूल मट्टी है, ठीक है, इसमें पानी डालेंगे, पानी इस पर रुकेगा नहीं रुकेगा, ठीक है। आपको मैं दिखाता हूँ। जैसे ये पानी इस पर गिराया, ये पानी इस पर रुकेगा नहीं, ये नीचे बिल्कुल से रख जाएगा, ठीक है। और इसे कराने के बाद जैसे फोम वॉश यूज़ कराते हैं, फोम वॉश कराते हैं गाड़ी पे, अपने रेगुलर आप फोम वॉश करा रहे हैं, तो इसकी शाइनिंग जो है 5 से 6 महीने रहती है। तो मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि हर 6 महीने में एक बार वैक्स पॉलिश होनी चाहिए। तो इससे मतलब जो गाड़ी की शाइनिंग है या शाइनिंग प्रॉपर रहती है, जैसी रहती है न्यू। अच्छा। जैसे गाड़ी आप लेंगे इस समय देख लीजिए, ठीक है। हाँ जी, हाँ, ये ऐसी हो जाती है गाड़ी, बिल्कुल अच्छी लगती है देखने में भी। हाँ। और ये सर हमारी टीम है पूरी। हाँ। और आपने काम करा, आपको कैसा लगा एक्सपीरियंस? नहीं, बढ़िया। मैं तो आज तीसरी बार आया हूँ, है ना। पहले 2 बार वॉशिंग मैंने करवाया है, आज तीसरी बार आया हूँ। आपने मेरे को वैक्स का सजेशन दिया था, तो PPF वगैरह में ज़्यादा विश्वास नहीं करता हूँ फ़िलहाल, है ना। तो मैंने सोचा वैक्स तो करा के देखता हूँ। बहुत अच्छा काम किया आपने और आपकी पूरी टीम ने, मुझे बहुत अच्छा लगा। और तो आप जो भी वर्क है हमारे पास सभी अवेलेबल है। हाँ, मैकेनिकल हो या कुछ भी, ड्राइविंग ब्रगिंग से लेके A to Z सारा है। ठीक है, ठीक है जी, ठीक है। तो आप अगर लोगों को आना हो तो कैसे पहुँचेंगे आप तक? आप थोड़ा एड्रेस गाइड करें। सेक्टर 16 गेट नोएडा वेस्ट। नियर, हाँ जी, गेट नोएडा वेस्ट, नियर बाई BLS स्कूल, अपोजिट कासा ग्रीन। अपोजिट कासा ग्रीन, है ना। ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे गाड़ी पार्किंग करने की भी कोई समस्या नहीं है ना। बहुत अच्छा खासा स्पेस है आपके पास। तो मतलब एक बार में अगर 5-7 गाड़ियाँ भी आ जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कितना टाइम लेते हैं आप, और क्या आपके पास पिकअप और ड्रॉप की सर्विस भी अवेलेबल है? ड्रॉप की सर्विस भी अवेलेबल है। अगर गाड़ी लानी हो, ले जानी हो, उसके लिए लड़का जाएगा, ले जाएगा। ठीक है, हाँ। ओके। तो हमारे वीडियोस के थ्रू अगर कोई आते हैं तो क्या उनको कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट या कुछ डिस्काउंट आप प्रोवाइड करेंगे? हो जाएगा, डिस्काउंट, ठीक है जी। ठीक है, थैंक यू। तो आप हमारे सब्सक्राइबर्स को अपना नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर बता देंगे थोड़ा? आई एम विनय चौधरी फ्रॉम डागर मोटर्स। ठीक है, कॉन्टैक्ट ओनर इज डागर मोटर्स। माई नंबर 8595587352। दूसरा नंबर है 9999665983। ठीक है। My life was loving you, baby, all you do. Let the world know I'm not fooling around. I lay down, been around the world, but I got you now. Baby, know the truth, I don't need nobody else but you. I knew the meaning of my life was loving you, baby, all you do. Let the world know I'm not fooling around. I lay down, been around the world. I knew the meaning of my life was loving you, baby, all you do. Let the world know I'm not fooling around. I lay down, been around the world, but I got you now. Baby, know the truth, I don't need nobody else but you.
world know I'm not fooling around. I lay down, been around the world, but I got you now. Baby, know the truth. I'm new. The meaning of my life was loving you. Baby, all you do, let the world know I'm not fooling around. I lay down, been around the world, but I got you now. Baby, know the truth. I don't need nobody else but you. I'm new. The meaning of my life was loving you. Baby, all you do, let the world know I'm not fooling around. I lay down, been around the world, but I got you now. Baby, know the truth. I don't need nobody else but you. I'm new. The meaning of my life was loving you. Baby, all you do, let the world know I'm not fooling around. I lay down, been around the world, but I got you now. Baby, know the truth. I don't need nobody else but you.